हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर अर्पित जैन स्पर्श वेलनेस क्लिनिक इंदौर से और आज हमारे साथ हैं अनूप जी। जी सर, आपको क्या परेशानी थी? मैं जब आया था तकरीबन 1 महीना पहले तो पीठ में काफ़ी दर्द था। L4, L5, S1 में काफ़ी तकलीफ़ थी और इतना कि पलंग से उठ भी नहीं पा रहा था। ठीक है। जब जैसे मैं आपको फर्स्ट डे तो घर पर देखने आया था, तब आपकी स्थिति थी कि आप हिल नहीं पा रहे थे, कुछ भी नहीं कर रहे थे। तो ये आपकी स्थिति कब से बनी हुई थी? वो आपके आने के तकरीबन 1 वीक पहले से। 1 वीक पहले से। तो 1 वीक में आपने क्या ट्रीटमेंट लिया था? तो जो पेन किलर्स वगैरह थे और मसल रिलैक्सेंट्स थे वो थे, प्लस आइडिया ये था कि रिफ्रेन फ्रॉम एनी मूवमेंट, तो इसलिए पलंग पे लेते हुए हॉरिजॉन्टल। ठीक है। तो जैसे आपका फर्स्ट सेटिंग मैंने घर पर ही लिया था, Correct. तो कैसा इम्प्रूवमेंट था आफ्टर दैट? तो उसके बाद में शाम को जो है वो मैं मूवमेंट कर पा रहा था कि, Okay. हाँ, पलंग से उठ के बैठना करना वगैरह। ठीक है। एंड इसीलिए फिर अगले दिन से आपके क्लिनिक आके ट्रीटमेंट चालू करवाया। ठीक है। अब जैसे आपका ट्रीटमेंट हुआ है, अब क्या इम्प्रूवमेंट है, कैसा है आपका पेन वगैरह सब? सो जो पीठ में जो लोकल पेन है वो तो बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है। L4, L5, S1 जो था वो पहले वो बिल्कुल नहीं है अभी की तारीख में। प्लस ऑल्सो वेरी रेस्ट्रिक्टेड लाइफ स्टाइल एंड फिजियोथेरेपी इन टर्म्स ऑफ जो आपके यहाँ पे एक्सरसाइज वगैरह कराई है और जो होम प्रोग्राम है, वो सब मिला के अभी बॉडी की स्टिफनेस भी कम है, फॉरवर्ड मूवमेंट एंड बेंडिंग वगैरह भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है। और ओवरऑल जैसे ऑफिस वगैरह में भी चेयर पे बैठे रहो काफ़ी देर तक भी, तो तकलीफ ऐसी नहीं है। ठीक है। कैसा लगा आपको यहाँ का ट्रीटमेंट? ओवरऑल वेरी गुड, 9/10 इफ़ देयर इज अ रेटिंग स्केल। ओके। चीज़ पे और जैसे आपने डॉक्टर्स को दिखाया था, तो क्या बोल रहे थे डॉक्टर्स? जैसे आपका MRI में आया था तो L5S1 में आपका 90% कंप्रेशन था, जी। एक जगह पर 90% कंप्रेशन था। तो आपने जैसे डॉक्टर से कांटेक्ट किया तो क्या बोले वो आपको? तो उन्होंने यही कहा था कि यू टू टेक रेस्ट कम से कम 3 दिन से 4 दिन, उसके बाद में फिजियोथेरेपी चालू करने को कहा था। ओके। प्रॉक्सिमिटी आपके यहाँ से मेरा घर काफ़ी नज़दीक है एंड मेरे फैमिली में कोई हैं, उन्होंने पहले उनके परिवार में किसी का यहाँ ट्रीटमेंट करवाया था। ओके। तो उनके रेफरेंस से फिर हम यहाँ आए थे और पहली बार में काफ़ी रिलीफ था इसलिए, और कहीं जाने से मतलब नहीं था। ठीक है। प्लस प्रॉक्सिमिटी टू हाउस इज़ ऑल्सो वेरी बिग थिंग कि ट्रैवल न करना पड़े, सड़क पे जंप आउट करना। और जैसे आपको जिन्होंने भी आपको बताया रेफरेंस था, तो जो उन्होंने बताया होगा कि ट्रीटमेंट कैसा है, वो आपको लगा जैसा उन्होंने They बताया were वैसे? also convinced, yes. Yes. उन्होंने भी कहा था कि काफ़ी सहूलियत हो जाएगी 15 दिन से 20 दिन में, एंड विच इज़ व्हाट आई रियलाइज्ड। पहले 10-15 दिन में ऑलमोस्ट 50% पेन कम हो गया था एंड जो डेली दिनचर्या जो रहती है उसमें एहसास होता है कि कब आप कहीं झुक रहे हो या खड़े रहे थोड़ी देर तो दर्द होता है, तो अब वो नहीं हो रहा। ठीक है। दैट्स एन एविडेंस ऑफ इटसेल्फ कि देयर इज इम्प्रूवमेंट इन कंफर्ट एंड बॉडी। ठीक है। अब आपकी एक्टिविटीज़ देखते हैं कि क्या क्या एक्टिविटीज़ आप कर पा रहे हैं। ठीक है। ठीक है। फर्स्ट आप आएंगे, आगे झुकेंगे खड़े होके, देन पालती बनाने का, देन स्क्वाट, पूरा इंडियन टॉयलेट में बैठते हैं वैसा। ठीक है। आगे झुके पूरा। तो इसमें पहले जैसे बेंड नहीं हो पा रहे थे, हाँ। अभी जो है वो टच हो गया बिना पूरा। घुटना घुटना मोड़। टच हो गया। ठीक है। घुटने नहीं मोड़ना। ठीक है। अब पालती बनाइए। ठीक है। अब ये जो ये रोज मैं घर पे करता हूँ। हाँ, अभी ये एक्टिविटीज़ आपको डेली रखनी है। ये 10 ठीक मिनट है। ऐसे रोज बैठ Yes. करता हूँ। मेरी जो प्रार्थना वगैरह करता हूँ तो उस टाइम मैं चौकड़ी मार के करता हूँ। ओके। बीच में कुर्सी पे बैठ के करता था, ओके। बट अब नीचे चौकड़ी मार के और छोटी चौकड़ी बनाता हूँ एकदम। अच्छा। एकदम रिलैक्स। कितने दिन से कर रहे हैं आप ये अभी? ये पिछले 10-15 दिन से सब पहले एक्टिविटीज? आपके पास में आया था, उसके बाद से आपने बोला कोशिश करिए, एक दिन ट्राई किया, ठीक है। दूसरे दिन से उसको रेगुलर कर लिया और एकदम छोटी चौकड़ी तक ही कॉम्पैक्ट Yes. रहे। Okay. हाँ, जो भी स्ट्रेच रहे पूरा रहे, एंड देन फिर सीलिंग इट। ठीक है। अब स्क्वाट पोजीशन में आएंगे आप। ये नहीं हो पाता है मेरे से, इसमें पीछे स्ट्रेस। हाँ, ये कमर पे आएगा इसमें, लेकिन आपको ये कंटिन्यू रखना है। हाँ, आगे भी। ये मतलब मैं बिना सपोर्ट के हाँ, बैठ सकता हूँ, वो इसमें टाइम कभी बैठे नहीं होंगे इस पोजीशन में। बहुत साल हो गए, बहुत साल हो गए। तो है ना? साल मतलब लिटरली 25 साल हो गए। 25 उसमें भी टाइम लगेगा, हाँ। बट हाँ ये जरूर कर सकता हूँ मैं, दिस इज ओके, क्योंकि इसमें मेरा सेंटर ऑफ ग्रेविटी इज इन द सेंटर। Yes. जैसे ये करते हैं तो थोड़ा सेंटर ऑफ ग्रेविटी नहीं, उसमें आपकी काफ मसल्स और कमर की मसल्स टाइट हैं इसीलिए। हाँ हाँ, ठीक है। इसमें इट इज ओके, बट जैसे ये पूरी एड़ी लगती है, हाँ। तो फिर पीछे सपोर्ट चाहिए। वो केवल मसल्स की टाइटनेस है, लेकिन उसको आपको करना रहेगा आगे भी। ठीक है। So we'll work with you. We'll work with you. यस। ओके। आप सेटिस्फाइड ट्रीटमेंट से? Yes. थैंक यू।